नमस्ते एवरीवन, आई एम सलोनी मलिक एंड वेलकम टू स्कॉलर स्कूल। सो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, आज हमारे साथ हैं डॉक्टर कामाख्या कुमार सर, एंड इट्स वेरी ऑनर सर दैट यू हैव यू। सो डॉक्टर कामाख्या कुमार सर इज HOD फ्रॉम उत्तराखंड संस्कृत यूनिवर्सिटी। ही इज अ वेरी लेजेंड, लाइक ही हैज मोर देन 90 रिसर्च पेपर्स एंड मोर देन 590 साइटेशंस, and he has awarded his doctoral degree from highly honorable from president APJ Abdul Kalam sir, and his guide was dr highly honorable dr Pranav Pandya sir. So it's very honored sir that you have you, and we have a little bit questions regarding yoga and research, so please give your this thing guidance on that. So like our first question is this thing, what is yoga science? Thank you, Sunil. Thank you for giving me this opportunity and to getting together with your listeners and viewers. Actually, yoga is a art of living. Yoga is a science of art of living. So basically, yoga gives us not only the mechanism of living, not only the way of living, it also gives the way to how to think, how to behave, how to perform. So that's why if you start studying the text of yoga, like you receive Patanjali says, yoga chitta vritti nirodha. So stopping the fluctuation of mind, how to regulate your thoughts. It's a science. Then Lord Krishna says, yoga karmasu kausalam, perfection in action. So how to act? So that's why altogether, if you summarize the things, yoga is a way of living, art of living, or science of way of living. So it helps you understanding how to act with others, how to react with others. Similarly, if you start controlling your thoughts, you will be able to behave properly, you will be able to perform better than like you have the concentration, you have the devotion, you have some specific ideas and the willpower. That all thing you generate and you improve with the practice of yoga. So yoga is a vast thing, but you can get lot of beneficial things, and you can transform yourself with this science. Okay, thank you so much, sir. I think like we clear almost what is yoga science. माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज सर, सर क्योंकि सर नॉर्मली हम लोग बोलते हैं कि प्राणायाम मदद कर रहा है किसी भी सांस के रोग के पेशेंट में, प्राणायाम हेल्प कर रहा है किसी भी अदर डिजीज में, लेकिन मैकेनिज्म क्या है प्राणायाम का, वो कैसे मदद कर रहा है? योग के कोई भी अभ्यास, यदि आप अभ्यासी हैं और इसके इम्पैक्ट को समझना चाहते हैं, तो ये आपको जानना बहुत जरूरी होगा कि योग कोई केवल शारीरिक स्तर तक सीमित नहीं है। इट्स नॉट लिमिटेड विद द फिजियोलॉजिकल बेसिस। सो मैकेनिज्म ऑफ प्राणायाम एक्ट्स एट थ्री लेवल। फर्स्ट इज फिजियोलॉजिकल लेवल, देन साइकोलॉजिकल लेवल, एंड द थर्ड थिंग इज प्राणिक लेवल। सो फिजियोलॉजिकली यू नो, we inhale deeply, hold the breath, exhale deeply and hold the breath outside. All such kumbhaka, antar kumbhaka, bahir kumbhaka, rechaka and pudaka, all things are, it's a action, it's a physiological action. But at the same time, you see, during this practice of pranayama, you stop your thoughts because your focus is on your breath. So,
At the same time, it helps or it acts on the thinking process as well. प्राणायाम का प्रभाव केवल शारीरिक नहीं है, आप जानते हैं, आप सब साइंस के स्टूडेंट हैं कि भाई हम अपने ढेर सारे पैरामीटर्स हैं, FVC, MBB, PEFR, एक जो आपका खुद का टॉपिक है रिसर्च का, तो इन सारे पैरामीटर्स पर हम अपने लंग्स के कैपेसिटीज को बिल्डअप करने में या कहिए कि लंग्स के को स्ट्रेंथन करने में मदद पाते हैं। उसके अलावा फिजियोलॉजिकल लेवल के अलावा साइकोलॉजिकल लेवल पे भी प्राणायाम का बहुत प्रभाव है, क्योंकि चले बातें चले चित्तम, जितनी ज्यादा हमारी सांसें चलती हैं उतने ही हिसाब से हमारा दिमाग बाहर की तरफ भटकता है। जब हम गहरी सांस लेते हैं तो हमारा चिंतन धीमा हो जाता है, तो साइकोलॉजिकल लेवल पर प्राणायाम का विशेष प्रभाव पड़ता है। और वो न केवल हमारे थॉट प्रोसेस को स्लो करता है, वो हमारे स्ट्रेस को कम करता है, वो हमारे मेमोरी को शार्पन करता है, वो हमारे कंसंट्रेशन को बेटर करता है। ये आप कहेंगे कि सर ये तो मेडिटेशन के इफेक्ट है, मेडिटेशन का इफेक्ट भी है, इवन आसन से भी आप अपने मेमोरी और कंसंट्रेशन को बढ़ा सकते हैं यदि आप आसन को प्रॉपर वे में करते हैं तो, क्योंकि आसन का मतलब केवल और केवल फिजिकल एक्टिविटीज करना तो नहीं है। आसन का मतलब है स्थिरम सुखम आसन, जब स्थिरता आएगी, प्राण की स्थिरता होगी, तो निश्चित रूप से उसके जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट है वो भी आएंगे। सिमिलरली प्राणायाम का प्रभाव भी फिजियोलॉजिकल लेवल पे होगा, साइकोलॉजिकल लेवल पे होगा और प्राणिक लेवल पे होगा, स्पिरिचुअल लेवल पे भी इसको कह सकते हैं। प्राणिक लेवल पे क्या होगा कि आपके जो अब तो कई सारे इक्विपमेंट अवेलेबल हैं, आप अपने ऑरा को मेजर कर सकते हैं, आप अपने एनर्जी लेवल को मेजर कर सकते हैं, और जब आप शब्द ये यूज करते हैं प्राणायाम, तो प्राणायाम इज मीन्स एनहांसिंग योर प्राणिक एनर्जी, प्राण का आयाम, प्राण की वृद्धि, एनर्जी लेवल को एनहांस करना। और ये एनहांसमेंट ऑफ प्राणायाम प्राणा इज वन ऑफ द इफेक्ट ऑफ वन ऑफ द मैकेनिज्म ऑफ प्राणायाम। इसमें हम अपने एनर्जी लेवल को बढ़ाते हैं। आपने कई सारे उदाहरण देखे होंगे, ऋषि संतों को सुना होगा, उनके बारे में जाना होगा। जैसे आप एक हनुमान जी का ही आजकल बहुत चल रहा है, हनुमान जी के शरीर में हल्कापन, भारीपन, वो जो कई सारी सिद्धियां थी वो किस वजह से थी, वो योग की सिद्धि थी, और वो योग में से महत्वपूर्ण है प्राण, प्राण को बढ़ाना और घटाना, शक्ति को बढ़ाना और उसको सीमित कर लेना, अपने मन के ऊपर नियंत्रण कर लेना, ये प्राण के आयाम से, प्राणायाम से संभव है। तो फिजियोलॉजिकली देर आर डिफरेंट पैरामीटर्स दैट इंप्रूव्स, देन साइकोलॉजिकली डिफरेंट पैरामीटर्स दैट इंप्रूव्स, एंड प्राणिकली इसके हालांकि पैरामीटर्स कम है लेकिन फिर भी यहाँ पे भी आप इसको चाहें तो मेजर कर सकते हैं। इन तीन लेवल पे हम प्राणायाम के इफेक्ट को देख सकते हैं। तो वो हमारी ओवरऑल स्टडी को इफेक्ट देंगे। ऐसे कई सारे इक्विपमेंट्स अब उपलब्ध हैं, रशिया से निर्मित, जापान से निर्मित, इवन अब इंडिया में भी उसको, उसके कुछ पार्ट्स को बनाया जाने लगा है इंपोर्ट करके, तो वो मैं आपको सारा डिटेल बाद में आपको दे दूंगा इस इंटरव्यू के बाद में। तो ऐसे उपलब्ध हैं टूल्स प्राण्स को मेजर करने के लिए। हम लोग इस, जब हमारा ये इंटरव्यू हमारा ओवर हो जाएगा तो इसके बाद आप जाके लिंक डिस्क्रिप्शन के लिंक में जाकर देख सकते हैं, वो PDF और या फिर जो वर्ड फाइल हमारे पास आएगी तो आप वहां से वो चीज देख सकते हैं। एंड लास्ट क्वेश्चन सर कि हम योगा रिसर्चर्स जैसे आप जानते हैं कि इकोनॉमिकली इतने स्ट्रांग नहीं है, तो क्या कोई ऐसा एक वे है जहां से हम वो कुछ ऐसा रास्ता जहां से योगा रिसर्चर्स को थोड़ा हेल्प मिले? देखिए फंड की समस्या तो है इंडिया में, रिसर्च को अभी उतनी इम्पोर्टेंस अवेलेबल नहीं है, हालांकि बहुत तेजी से इस ओर सरकारें ध्यान दे रही हैं और इवन रिसर्चर्स भी अपने आप को इम्प्रूव कर रहे हैं।
दिक्कत ये थी कि हम सब लोग जितने भी इस फील्ड में जुड़े लोग हैं, मतलब योग रिसर्च की फील्ड में, वो कुछ ढर्रे की रिसर्च करते आ रहे हैं और वो उतनी ही चीजों पे जाके लिमिटेड हो जाते हैं कि जो चीजें ऑलरेडी प्रूवन है, जिसकी वजह से कोई भी जो फार्मिंग एजेंसियां हैं वो मतलब ये रहता है कि इसमें नया क्या है, इससे किसका भला होगा। तो रिसर्चर्स के लिए, नए स्कॉलर्स के लिए हमारा एक सजेशन ये है कि आप केवल अपने थीसिस को फोकस रख करके, ये कि हमें अपनी थीसिस किसी तरह निकाल लेनी है या पीएचडी का अवार्ड ले लेना है, उस परिपेक्ष में यदि आप सोचेंगे तो ये फंड की समस्या ऑलवेज रहेगी। जब आप थोड़े से इससे ऊपर उठ करके खुले दिमाग से, जिससे कि समाज का कोई भी वर्ग इससे लाभान्वित हो रहा हो, कोई भी वर्ग मतलब आपका स्टूडेंट कम्युनिटी ही हो, कोई पर्टिकुलर डिजीज से ग्रसित पेशेंट्स ही हो, या कोई ऐसा वर्ग जैसे बुजुर्गों का है, महिलाओं का है, कोई भी ऐसा वर्ग जो इससे डायरेक्ट बेनिफिटेड होने जा रहा है, ऐसे फोकस्ड वे में यदि आप प्रोग्राम बनाते हैं, प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, तो उसको फंड करने के लिए एजेंसियां उपलब्ध हैं, बहुत सारी एजेंसियां हैं। और मैं तो समझता हूं कि आपको कई सारे नॉन गवर्नमेंटल एजेंसियां भी आपको इसमें सपोर्ट करेंगी, इंडिया में भी और इवन अब्रॉड से भी इसमें फंड आ सकते हैं। लेकिन यह है कि आपको पहले थोड़ी सी मैच्योरिटी का लेवल बेहतर करना पड़ेगा। एक्चुअली यहाँ एजुकेशन लेवल पे भी एक समस्या ये है कि हम पीएचडी को कंटिन्यूअस एजुकेशन सिस्टम में ढाले हुए, इंटर किया, ग्रेजुएशन किया, पोस्ट ग्रेजुएशन किया और पीएचडी करेंगे। हमें लगता है पीएचडी को मैच्योरिटी का लेवल आने तक, मास्टर्स के बाद थोड़े दिन ऐसे भी स्कॉलर्स को छोटे छोटे प्रोजेक्ट करने के लिए, छोटे रिसर्च पेपर पब्लिश करने के लिए मौका मिलना चाहिए। हालांकि अब अपने एजुकेशन सिस्टम में वो 6 मंथ्स का कोर्स वर्क आ गया है, लेकिन वो पर्याप्त नहीं है। मुझे लगता है इसमें कम से कम 2-3 साल का ड्यूरेशन देना चाहिए छोटे प्रोजेक्ट करने के बाद। उसमें एक मैच्योरिटी का लेवल आता है जो रियल लेवल पे रिव्यू है कि इंडिया में या अब्रॉड में क्या क्या वर्क हो रहे हैं और उससे बेहतर क्या हो सकता है। जब तक हम उस पर फोकस नहीं करेंगे हमें फंड नहीं मिलने वाले। फंडिंग एजेंसियां बहुत सारी हैं, आप सबको पता है, ICMR है, अपना योग के लिए CCRYN है, DST तो ही है, उसमें हर साल सत्यम के अंतर्गत प्रोजेक्ट मंगाए जाते हैं। ये अलग बात है कि उसको फंडिंग मिलने में थोड़ी दिक्कत है। दिक्कत ये इसी वजह से है कि उसमें जब भी रिव्यू कमेटी बैठती है हमारे प्रोजेक्ट उसके स्तर के होते नहीं है तो रिजेक्ट हो जाते हैं। उसके अलावा भी कई सारी एजेंसीज हो सकती हैं, सबसे महत्वपूर्ण है हमारी UGC है। UGC में जो भी हमारे यूनिवर्सिटियां 12B लिए हुए हैं उन सभी 12B से जो फर्निश्ड यूनिवर्सिटी है वो कोई भी टीचर्स के साथ में, असिस्टेंट प्रोफेसर हों या एसोसिएट प्रोफेसर हों, उनके साथ में मिलकर के नए स्कॉलर्स PDF के लिए, पोस्ट डॉक्टर फेलोशिप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और कम से कम आपको 50,000 रुपये महीने का उसमें प्रावधान है। तो और वो कोई जरूरी नहीं है कि बहुत साइंटिफिक ही हो, पर ये है कि वो यूजफुल हो, वो समाज के लिए उपयोगी हो। ऐसे किसी भी प्रोजेक्ट को आप लेके जाइए और वो सामने वाले को कन्विंस कर दे तो आपको भी पता है और जिन्हें नहीं पता है वो आज पता कर ले। आज उनको जानकारी होनी चाहिए कि गवर्नमेंट ने रिसर्च को और खास करके आयुष की रिसर्च को बढ़ावा देने का मन बना लिया है और उसमें आपको एक नहीं कई सारी एजेंसी मिल जाएगी जो आपके प्रोजेक्ट को फंड करने के लिए तैयार है, लेकिन आपका इरादा पक्का हो और वो फ्रूटफुल हो। तो मैं समझता हूं कि जितने भी स्कॉलर्स इसको देख रहे हैं और यदि हमारी कोई बात आपको चुभ रही हो तो आप हमसे व्यक्तिगत रूप से संपर्क कर सकते हैं, लेकिन बात करवी है लेकिन सच्ची है कि हमारे प्रोजेक्ट में दम होगा तो कोई हमारे प्रोजेक्ट को रोक नहीं सकता। That's true, sir.
थैंक यू सर, थैंक यू सो मच. लेकिन आज के साथ ही जैसे कि आप तो सर योग के मतलब काफी मतलब एक तरह से लेजेंड ही है हमारे लिए तो सर, तो अगर कोई अपना एक्सपीरियंस आप हमसे शेयर करना चाहे जो शायद हम लोगों के लिए आगे यूजफुल हो, कोई एक ऐसा थॉट या कोई एक ऐसा मतलब गंतव्य हम लोग मन में रखें कि हाँ इसको फॉलो करेंगे तो हाँ हम लोग डेफिनेटली अच्छा ही अचीव करेंगे, तो आप बता सकते हैं. देखिए हम सब लोग योग से जुड़े लोग हैं और हमें ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि हमारा गोल समाज सेवा होना चाहिए, हमारा गोल स्वामी विवेकानंद की तरह पवित्र होना चाहिए. हमारे आदर्श स्वामी विवेकानंद हैं. उन्होंने आपको यदि नहीं पता हो या यदि उनकी जीवनी पढ़ी हो तो ये याद भी याद दोबारा से याद करने की कोशिश करिए कि उन्होंने बेलूर मठ की स्थापना के लिए बहुत सारा फंड उनको विदेशों से भी और इंडिया में भी काफी जगह से चंदा किया था और वहां कलकत्ते में एक बहुत ही बुरी तरीके से हैजा फैला डायरिया और उसमें काफी सारे लोग जो है मतलब ग्रसित भी हुए और काफी लोगों ने जाने भी गंवाई. स्वामी विवेकानंद जी ने वो सारा फंड उठा करके कहा कि हम पहले समाज सेवा करेंगे. वो सारा फंड उठा करके उन्होंने समाज सेवा में लगा दिया, वहां के रोगियों की सेवा में लगा दी. उनके मित्रों ने या शिष्यों ने कहा भी कि स्वामी जी ये तो मठ की स्थापना के लिए था, बोला नहीं पैसे फिर आ जाएंगे. तो उन्होंने ऐसा किया भी, लोग ठीक भी हुए और उन्होंने फिर बेलूर मठ की स्थापना भी की, रामकृष्ण मिशन की स्थापना भी की. तो ऐसे फंड की कमी योग वालों के पास नहीं रहती, लेकिन हमें संकीर्ण नहीं होना पड़ेगा. हमें इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा कि पैसा हमारा उद्देश्य ना हो, समाज सेवा हमारा उद्देश्य हो. हमारे पीछे धन की कोई कमी नहीं रहेगी. उद्देश्य यदि समाज सेवा हो, उद्देश्य यदि रियल योगी का जो एटीट्यूड होता है, योग का एटीट्यूड है समत्वम योग चित्त. कभी खूब बढ़िया मिल गया खाने तो वो भी खा लिया, ये नहीं कि बस आज ज्यादा खा लिया, और कभी कम खाने को मिला तो ऐसा नहीं पेट पीट रहे हैं आज तो कुछ दिया ही नहीं, आज गलत जगह फंस गए. सब जगह समान भाव, एक जैसा व्यवहार. तो ये योग केवल पढ़े नहीं, बोले नहीं, खुद के जीवन में उतरे तो वो योग आपके व्यक्तित्व में झलकेगा और आपके व्यक्तित्व को सराहा जाएगा, आदर्शों की तरह पूजा जाएगा. जो आदर्श योगी होते हैं, जो आदर्श व्यक्तित्व होते हैं, वो इसलिए बहुत दिनों तक याद किए जाते हैं, उनको फॉलो किया जाता है. बार बार डॉक्टर कलाम योगी नहीं थे, फिर भी हम लोग क्यों याद करते हैं, क्योंकि उन्होंने जीवन योगी जैसा जिया. ऐसे कई सारे उदाहरण हैं जिन्होंने समाज से लिया कम दिया ज्यादा. तो ये एक उद्देश्य हमारे जीवन में होना चाहिए, खास करके योग के छात्रों में. पैसे की कमी बिल्कुल नहीं है, आप जहां खड़े हो जाएंगे आप अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन है. कॉम्प्लीमेंट्री थेरेपी के रूप में योग अब एस्टेब्लिश्ड है और ये बहुत सारा दुनिया में काफी सारे बीमार लोग हैं तो वो अपनी बीमारी से अपने दुख से पीड़ित होकर के किसी भी तरह से निकलना चाहते हैं और योग उनका समाधान देता है, तो आपको पैसे की कमी नहीं होने वाली. लेकिन पैसे पर केंद्रित नहीं होना चाहिए, हमें उससे बाहर निकल के सोचना चाहिए, बड़े उद्देश्य रखने चाहिए और फिर उसमें आत्मनो मोक्षार्थम जगत हिताय च, अपनी मुक्ति और जगत का कल्याण दोनों हो जाए तो इससे अच्छा क्या हो सकता है. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर दिस एनलाइटनिंग सेशन एंड थैंक यू सो मच व्यूअर्स कि आप लोगों ने हमें सुना और हम सब आपकी तरफ से, मैं अपनी तरफ से सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर कि आपने हमें अपना कीमती समय दिया. थैंक यू सो मच.